हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों, आप सबों के बीच मेरा नाम है दीपेश कुमार और आप देख रहे हैं सुधीर फाउंडेशन AWP। दोस्तों, हर रोज़ पर डे प्रोवाइड करवाता हूं, जैसे ITI से जॉब से रिलेटेड हो या डिप्लोमा जॉब से रिलेटेड वीडियो। जो भी प्रकार का हमारे पास लिंक आता है उसका वीडियो बना करके आप सबों के बीच जल्दी प्रोवाइड करवा देता हूँ। तो देख सकते हैं कुछ वर्कर्स लोग कुछ इस तरह से असेंबल कर रहे हैं काम को। और इतनी बड़ी तादाद पे कंपनी है, बड़ी संख्या में वैकेंसी लेगी। और इसमें क्या फैसिलिटी दी गई है कंपनी की ओर से, क्या सैलरी रहने वाली है और क्या इसमें फैसिलिटी दी गई है, और सारी चीज़ डिटेल में बात करने वाला हूँ हम आपसे। तो वीडियो तक लास्ट तक कंटिन्यू बने रहिएगा। और जी हाँ, एक ज़रूरी बात, आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा के घंटी को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जैसे ही वीडियो डालो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। AI डिप्लोमा वाले के लिए है। तो इसमें देख सकते हैं कंपनी नेम यहाँ पे लिखा हुआ है, टॉप रे इंडिया कैंपस प्लेसमेंट 2025 का वैकेंसी है। अगर बात की जाए यहाँ पे तो देख सकते हैं टॉप रे इंडिया कैंपस प्लेसमेंट 2025 प्रेशर और डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए है, जिसमें DET डिप्लोमा पास जून 2025 का वैकेंसी है। यहाँ पे कंपनी नेम लिखा हुआ है और यहाँ कंपनी का अबाउट दिया हुआ है। इसको आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा। इसमें यहाँ पद का नाम दिया हुआ है, देख सकते हैं पद का नाम डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए है, DET के लिए जो DET। और यहाँ पे नौकरी का स्थान है अहमदाबाद गुजरात के लिए कंपनी है। ये कंपनी गुजरात की है। और यहाँ पे देख सकते हैं अगर वेतन की बात की जाए तो वेतन यहाँ पे 18,750 रुपये पर मंथ आपको देगी। वो भी 8 घंटे की सैलरी, 8 घंटे की ड्यूटी रहने वाली है। सैलरी 18,750 रुपये देगी। इसमें 8 घंटे की ड्यूटी में आपको सारे फैसिलिटी से कंपनी लैस है, जैसे PF SI सारी चीज़ काटेगी, कैंटीन, बस सुविधा, मेडिकल सारी चीज़ उपलब्ध करा रखी है। हम आपको डिटेल में समझाएंगे, वीडियो के नीचे सारी चीज़ दिया गया है। योग्यता की अगर बात की जाए तो योग्यता यहाँ पे देख सकते हैं, योग्यता यहाँ पे दिया हुआ है इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग डिप्लोमा। वर्ष आप कितने के पास आउट हैं तो 23, 24, 25 का पास आउट होना चाहिए डिप्लोमा। अभ्यर्थियों को कम से कम 50% अंक के साथ डिप्लोमा पूरा होना चाहिए। इसमें अनुभव प्रेशर, बिल्कुल प्रेशर के लिए है, एक्सपीरियंस नहीं, प्रेशर के लिए। और इसमें एज लिमिट 18 से 24 वर्ष मिनिमम होना चाहिए। अगर बात की जाए कैंपस कहाँ पे लगेगी तो यहाँ पे देख सकते हैं कैंपस किस दिन, तो 30 जून 2025, समय सुबह 10 बजे से आपको 5 बजे तक लगाएगी कंपनी। इसमें स्थान GPC बीकानेर राजस्थान में लगा रही है। स्थान का नाम दिया हुआ है, आप यहाँ पे एड्रेस फिल करके जा सकते हैं। अगर कैंपस से रिलेटेड या कंपनी से रिलेटेड कुछ भी कोई भी ऑनर से बातचीत करना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट कर देना है, हम आपको नंबर प्रोवाइड करवा देंगे, आप बेझिझक बात कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।